फ़िल्टर वगैरह भी चेंज करा लेना। बाइक सर्विसिंग बहुत ज़रूरी है, और नहीं तो अब 25,000 का खर्चा लग सकता है आपको। इंजन का जो ऑयल होता है वो आई थिंक कम होता गया और शायद ख़त्म ही हो गया था। हेलो गाइज एंड वेलकम बैक टू द चैनल। कैसे हो आप लोग? आशा करता हूँ सब सही हो गए। गाइज ये वीडियो काफ़ी मतलब इन्फॉर्मेटिव होने वाला है उन लोगों के लिए जिसके पास 4 स्ट्रोक बाइक्स हैं, जैसे कि R15। मतलब 4 स्ट्रोक मतलब समझ ही गए होंगे, जिनके पास है उनको पता रहता है 4 स्ट्रोक क्या होता है। तो गाइज उनको टाइमली एक पीरियड होता है सर्विसिंग वगैरह कराने का। तो मेरा एक सर्विस या 2 सर्विस मिस क्या हो गया, उसकी वजह से मेरे गाड़ी में बहुत बड़ा सीन हो गया है। तो वो सीन क्या है मैं आपको दिखाता हूँ। और आप अगर 4 स्ट्रोक चलाते हो तो भाई ध्यान रखना है, 2 स्ट्रोक चलाते हो तब भी ध्यान देना। 2 स्ट्रोक तो अब बंद ही हो गया है ऑलमोस्ट। तो ये चीज़ ध्यान रखना कि जो जो मैं बता रहा हूँ वो आप भी करना, वरना बहुत दिक्कत हो सकती है आपकी बाइक में, जैसे मेरे साथ हुआ है। ये मेरी बाइक है, आप पहचानते ही होगे इसको। ऐसे देख के तो आपको कुछ लग नहीं रहा होगा। देखो चारों तरफ से दिखा देता हूँ कुछ इसमें दिक्कत आएगी या नहीं। तो भाई मेन दिक्कत इसकी आ गई है इंजन में। तो इसके इंजन में ना गाइस, सबसे पहले क्या हुआ कि हम लोग 1 साल से गाड़ी ज़्यादा हमारी चली नहीं है 1 साल से। तो इसके इंजन का जो ऑयल होता है वो आई थिंक कम होता गया और शायद ख़त्म ही हो गया था। इतना सा बचा हुआ था, इतना, जिसकी वजह से इंजन में प्रॉब्लम आ गया है। तो क्या प्रॉब्लम है वो काफ़ी लोगों को तो पता चल गया होगा कि क्या प्रॉब्लम आया होगा, जो मैकेनिक है या जिसकी गाड़ी में पहले हुआ है। तो मेरे सामने तो ये फर्स्ट टाइम मैं फेस कर रहा हूँ। तो गाइस क्या हुआ, इंजन ऑयल जब कम हुआ तो गाड़ी में एक नॉकिंग साउंड सी आ गई है। मैं आपको सुना देता हूँ कैसी साउंड आ रही है। ये देखो, न्यूट्रल कर लेता हूँ पहले, देखना गाइस। तो भाई यही कुछ ऐसा सा साउंड आ रहा है, जिसकी वजह से मैंने मतलब इसको चलाना ही छोड़ दिया अभी फ़िलहाल। और मैं गया था सर्विस सेंटर, तो मैंने उससे पूछा कि क्या क्या सीन हुआ है, कैसे मतलब ठीक होगा और ये वगैरह। तो उन्होंने सीधा सीधा बोला कि इसका जो पिस्टन होता है और इसका जो अपर इंजन होता है, जो कि यहाँ पे आपको दिखाऊँ तो इधर होता है, जो स्टार्टिंग है सबसे ऊपर कैप होता है, जो इंजन कैप, उसके अंदर भी पता नहीं क्या क्या होता है, टाइमिंग चेन, बहुत सारे नाम बताए उनने, तो मेरे को नाम भी याद नहीं, रॉकर वगैरह भी बताया था। तो वो सारे डैमेज हो चुके हैं ऐसा वो बोल रहे हैं। और इसका खर्चा बता रहे थे कम से कम 15 से लेके 25,000 के बीच में। तो मतलब मैंने अभी तो कराया नहीं है। अगर इतना मुझे लग नहीं रहा कि डैमेज हुआ होगा, जितना मैंने मतलब वीडियो वगैरह देखे उसमें अपर इंजन में ही दिक्कत आई थी सिर्फ। और वही रॉकर हटा के नया लगाया, 7-8 हज़ार में सही हो गया बाइक। तो देखते हैं हमारे बाइक में क्या है, जैसा होगा मैं आपको अपडेट करूँगा। तो गाइज़ एक चीज़ ध्यान रखना कि हमेशा इंजन ऑयल चेंज कराते रहना, और साथ में फ़िल्टर वगैरह भी चेंज करा लेना। बाइक सर्विसिंग बहुत ज़रूरी है, और नहीं तो अब 25,000 का खर्चा लग सकता है आपको भी। तो बाकी देख लो बाइक का कंडीशन में का कुछ हुआ नहीं है, बस एक यही इंजन ऑयल के चक्कर में सीन ख़राब हो गया। और ये देखो मेरी बहन कज़न है, साफ़ कर रही है गाड़ी। हाय बोल रहे हैं अनुषा, हाय बोलो, बाय भी बोल दे अब। बोल सब्सक्राइब कर दो चैनल, बोल अच्छे से बोल, इधर देख के बोल, भूल जाते हैं। बोलो सब्सक्राइब कर दो चैनल। बोल हेलो गाइस, हेलो गाइस, चैनल सब्सक्राइब कर दो, चैनल सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर दो, कर दो। ठीक है? ठीक, थैंक यू, थैंक यू, बाय बाय। बाय बाय। तो गाइस ऐसे ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन टाटा, बी सेफ, बाय बाय। और गाड़ी का ध्यान देना गाइस बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ऐसे ही 1 महीने तक आप भी वेट करते रह जाओगे। कुछ समझ नहीं आएगा। वैसे लोकल मैकेनिक को भी दिखाया मैंने, तो उसने भी 15,000 का बताया था, लेकिन मैं लोकल में नहीं कराऊंगा, सर्विस में ही कराऊंगा। मतलब कि ऑथराइज्ड सर्विस सेंटर से ही कराऊंगा। अब देखते हैं, अब अगले महीने ही होगा जो होगा। मौला तेरा माली ओ हरियाली जंगल वाली तू दे हर गाली पे ताली इसकी कदम कदम रखवाली मैं रौंद लाज की सोच के क्यों है अब डाली तूने नाम रब का नाम साईं अली अली अली